क्या आपको पता है कि आप जो दूध पीते हैं उसे 140 डिग्री पर गर्म किया जाता है और फिर भी वो 6 महीने तक खराब नहीं होता। सबसे पहले दूध निकलता है मॉडर्न मिल्किंग पार्लर में। एक गाय से 10 मिनट में 30-40 लीटर दूध निकाला जाता है। मशीन अपने आप ठंड होती है, दूध निकालती है और 4 डिग्री पर ठंडा करके बल्क टैंक में स्टोर कर देती है। फिर होमोजेनाइजेशन में हाई प्रेशर से फैट के कण छोटे कर दिए जाते हैं ताकि क्रीम ऊपर न जमे। जो दूध 6 महीने तक खराब नहीं होना होता है वो यूएचटी प्लांट में जाता है।